सब्सक्राइब कीजिए माय यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन को और पाइए नई वीडियो से रिलेटेड नोटिफिकेशन सबसे पहले। कंपाउंड इंटरेस्ट एक ऐसा चैप्टर है कि अगर आपके एग्जाम में दो भी प्रश्न आ जाते हैं तो ये आपके लिए एक बोनस होगा, क्योंकि कंपाउंड इंटरेस्ट बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व हो जाते हैं, जो कि हम आपको बताने जा रहे हैं कैसे सॉल्व करना है इनको। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। कंपाउंड इंटरेस्ट पार्ट 3। किसी धन का 8% वार्षिक ब्याज की दर से 2 वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज 832 रुपए है, तो वह धन कितना है। देखेंगे कि जो दर दी होती है 8%, ये जो 8% दर होती है यानी ये 100 पे निकाली जाती है। कोई भी प्रतिशत ज्ञात किया जाता है वो 100 पे ज्ञात किया जाता है, यानी 8% का मतलब है कि 100 रुपए पे 8 रुपए ब्याज। इसको अगर हम हल करेंगे, एक पूर्ण भिन्न में बदलेंगे तो 4 से काट देंगे संख्या को, यानी 2/25 आ जाएगा। इसका मतलब 25 रुपए पे 2 रुपए ब्याज है। तो 2 वर्ष का है, देखेंगे पहले 25 रुपए धन था, 2 रुपए ब्याज मिला, 27 हो गया। फिर अगले वर्ष 25 रुपए था, फिर 27 हो गया। ठीक है, अब देखेंगे कुल धन कितना था 625, और कुल मिश्र धन कितना हो गया, इसके गुणा करेंगे 625 आएगा, इसमें 27 की 27 से मल्टीप्लाई करेंगे 729 आ जाएगा। कितना ब्याज बढ़ेगा, अंतर निकालेंगे तो इसमें देखेंगे कि ब्याज कितना बढ़ रहा है, इसके गुणा करेंगे 729 आएगा, तो ब्याज टोटल आ जाएगा 104 रुपए। 104 ब्याज आप जो हल किया गया इसमें आया 104 रुपए ब्याज। सवाल में कितना दिया गया है 832, तो 104 832 के इक्वल कर देंगे। समय पूछ रहा है यानी राशि पूछ रहा है कि राशि क्या है, तो यहाँ पे राशि देखेंगे कितनी है 625, तो ये 625 किसके बराबर होगा, 625 किसके इक्वल होगा, 104 रुपए 832 के बराबर, तो 625 किसके बराबर, यानी इसका 8 गुना 832 आ जाएगा। तो 625 का 8 गुना कितना होगा, इसमें 8 से गुणा कर देंगे, 8 में 40 का 0 आ जाएगा, 4 कैरी मिल जाएगा, इसमें गुणा करेंगे 8 में 16 4 20 का 0, 2 में जाएगा 8 में 45 2 50, यानी धन कितना आ जाएगा 5000 रुपए। यह आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला सवाल देखिएगा। किसी धन का 4% वार्षिक ब्याज की दर से 2 वर्ष का ब्याज 326.4 रुपए है, तो वह धन कितना है। 2 वर्ष का ब्याज दिया हुआ है और दर दी है 4% की, धन पूछ रहा है। ठीक है, धन पूछ रहा है कि धन क्या है। अब दर 4% की, इसका मतलब 100 रुपए पे 4 रुपए ब्याज। इसको हल करेंगे, 4 से संख्या कट जाएगी, 25 रुपए पे 1 रुपए ब्याज। इसका मतलब 25 धन था 26 हो गया, 2 वर्ष तक है, तो फिर देखेंगे 25 धन था 26 हो गया। ठीक है, कुल धन कितना था 625, कुल हो कितना गया 26 की 26 से गुणा करेंगे 676 आ जाएगा। ठीक है, अब इसमें देखेंगे कितना ब्याज बढ़ा है, माइनस कर देंगे, माइनस करेंगे टोटल 6 में से 5 माइनस करेंगे 1 आ जाएगा, 7 में से 2 माइनस करेंगे 5 आ जाएगा, यानी 51 रुपए ब्याज कितना मिल रहा है 51 रुपए, क्योंकि धन है 625, मिश्र धन है 676, ब्याज है 51। ठीक है, अब 51 रुपए ब्याज मिला। सवाल में कितना दिया हुआ है 326.4 इक्वल कर देंगे 51 के 326.4, धन पूछ रहा है तो धन है कितना 625, ये बराबर कितना होगा निकालेंगे, यानी 625 बराबर कितना होगा, तो क्या करेंगे 326.4 गुणा 625 और बटे में 51। ठीक है, 0.1 पर से हटाएंगे, बटे में 0 आ जाएगा,
संख्या को 3 से काट देंगे, 17 इधर 3 से काटेंगे संख्या को, 3 के 3, यहाँ पे 26 है, इसको काटेंगे तो इधर 0 आ जाएगा, 3 7 21 यानी 3 8 24, और फिर इसके बाद में 2 बचेगा, 24 हो जाएगा, फिर 3 8 24। 17 से संख्या को काट देंगे, 17 1 17, इसको काटेंगे 6 बार जाएगी, ठीक है, बचेगा 4, 6 बार जाएगी, 6 बचेगा, और इसके बाद में 17 6 को 68। फिर संख्या को 5 से काट देंगे, 125, इधर 5 से काटेंगे 2, इसको काट देंगे 2 से, 32, यानी 32 की 125 से गुणा कर देंगे, 125 की 2 से गुणा करेंगे, 250 का 0, 125 की 2 से गुणा करेंगे, 250 का 0 आ जाएगा, हासिल बचेगा 25, फिर 125 की 3 से गुणा करेंगे, 125 यहाँ हो जाएगा 375, 375 और 25, 375 में 25 जोड़ देंगे 400, यानी धन कितना आ जाएगा 4000 रुपए, ठीक है। इसके बाद में अगला देखते हैं, किसी धन का 5% वार्षिक ब्याज की दर से 3 वर्ष का ब्याज 630.5 रुपए है, तो वह धन कितना है। दर क्या है 5% की 3 वर्ष के लिए, तो 3 वर्ष के लिए देखेंगे 5% की दर है, परसेंट का बटे में 100 आ जाएगा, इसको हल करेंगे 1/20 आएगा, यानी 20 रुपए पे 1 रुपए ब्याज है, तो धन कितना हो जाता है 20 रुपए था 21 हो गया, अगले वर्ष फिर 20 रुपए था 21 हो गया, फिर अगले वर्ष क्योंकि 3 वर्ष का है तो 3 वर्ष तक निकालेंगे 21 हो गया, यानी अब इसकी गुणा करेंगे तो कुल धन कितना था 8000 रुपए, और कितना मिश्र धन हो गया 21 का क्यूब निकालेंगे। अब 21 का क्यूब कितना होगा 92 61, 21 गुणा 21 गुणा 21 करेंगे 92 61 आ जाएगा। अब देखेंगे कितना ब्याज बढ़ा, यानी 8000 रुपए था 9261 हो गया, कितना बढ़ गया 1261। अब ब्याज यहाँ पे मिला है 1261, सवाल में कितना दिया 630.4, बराबर कर देंगे 1261 बराबर 630.5 की। धन पूछ रहा है तो यहाँ पे धन कितना है 8000, तो ये 8000 बराबर निकालेंगे कितना होगा, देखेंगे कि 1261 का आधा 630.5 होगा, तो ऐसे ही 8000 का आधा कितना होगा 4000 रुपए, ये धन आ जाएगा, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद में अगला देखेंगे, ठीक है, नेक्स्ट देखेंगे, किसी धन का 10% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 3 वर्ष का ब्याज 331 रुपए है, तो वह धन कितना है। अब दर कितनी दी हुई है 10%, तो 10% 3 वर्ष में निकालना है, परसेंट का बटे में 100 रखेंगे, यानी आ जाएगा 10 रुपए पे 1 रुपए ब्याज। तो ये 3 वर्ष के लिए 3 स्टेप, 10 रुपए पे 1 रुपए ब्याज, यानी 10 रुपए धन था 11 रुपए हो जाएगा, 10 रुपए था 11 रुपए हो जाएगा, अगले वर्ष फिर 10 रुपए था 11 हो जाएगा, तीसरे वर्ष फिर 10 रुपए था 11 हो जाएगा। इसमें 10 10 10 की गुणा करेंगे 1000 आ जाएगा, और इधर मिश्र धन कितना हो जाएगा 11 गुणा 11 गुणा 11 करेंगे 1331 आ जाएगा, ठीक है, यानी 1000 रुपए धन था 1331 हो गया, ब्याज कितना मिला 331, तो 331 ब्याज आया, सवाल में कितना दिया हुआ है 331, इक्वल कर देंगे कि 331 बराबर 331 के, धन पूछ रहा है तो यहाँ पे धन कितना है 1000, तो ये 1000 बराबर भी निकालेंगे तो कितना हो जाएगा 1000 रुपए, ये धन आ जाएगा 1000। क्लियर है।
किसी धन का 8% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 6 माह का ब्याज 80.8 रुपए है, वह धन कितना है यदि ब्याज तिमाही में हो, यानी ये तिमाही में कह रहा है। तो तिमाही का तरीका क्या समझेंगे पहले कि वार्षिक और तिमाही क्या होता है। वार्षिक का मतलब ये होता है कि कंपाउंड इंटरेस्ट में जब कोई भी ब्याज 1 वर्ष का मिल जाता है तो 1 वर्ष बाद फिर ब्याज पे ब्याज मिलना शुरू होता है। लेकिन तिमाही या छमाही कहता है, इसका मतलब ये है कि 3 महीने में जो ब्याज इकट्ठा होगा अब उस पे ब्याज मिलना शुरू हो जाएगा। इसका मतलब ये बन जाता है कि तिमाही दर। अगर 6 माह का कहता है तो 6 माह में जो मिलता है उस पे ब्याज मिलना शुरू हो जाता है। वैसे तिमाही दर का है तो कह रहा है कि तिमाही हो ब्याज की दर, तो तिमाही का मतलब है कि हम दर को 3 माह पे ले जाएंगे। तो ये 12 माह की दर है 8%। 12 माह, 1 वर्ष में कितने तिमाही होते हैं? 4 तिमाही होती है। तो दर को हम 4 से भाग दे देंगे। जैसे दर को 4 से भाग देंगे तो 2% की दर मिल जाएगी, ये तिमाही दर हो, 2% तिमाही दर। आप देखेंगे कि 2% यानी बटे में 100, परसेंट का मतलब बटे में 100 यानी 100 रुपए पे 2 रुपए ब्याज, 100 रुपए पे 2 रुपए। इसको पूर्ण दिन में लाएंगे यानी 50 रुपए पे 1 रुपए ब्याज। तो प्रत्येक वर्ष में यानी प्रत्येक 3 माह में 50 रुपए पे 1 रुपए ब्याज मिलता है, तो 51 रुपए हो जाता है। तो 50 रुपए था 51 हो गया। फिर ये 3 माह हो गए, अगले 3 माह में 50 रुपए धन था, 51 हो गया। इसमें गुणा कर देंगे तो कुल कितना आ जाएगा? 2500 रुपए धन था और कुल कितना हो गया? गुणा करेंगे इसमें 51 की 51 से। क्या वर्ग निकालने का 25 के करीब संख्याओं का तरीका नहीं बताया क्या हमने? पहले की वीडियो में बताया है वर्ग निकालने का तरीका, तो वो वीडियो को देखेंगे आप तो 50 के करीब की संख्याओं का वर्ग निकालने का तरीका समझ में आ जाएगा। तो 51 की 51 से गुणा करेंगे 2601, ये 51 की 51 से गुणा करेंगे यानी 2500 रुपए धन था और 2601 हो गया। ब्याज कितना मिला? 101। अब हमने इस प्रकार से हल किया तो ब्याज आया 101। सवाल में कितना कह रहा है? 80.8। 101 बराबर हो जाएगा 80.8 के। अब यहाँ पे मूलधन है कितना? 2500। मूलधन है 2500, तो ये 2500 बराबर निकालेंगे कितना होगा? ध्यान देंगे कि 101 का 8 गुना 808 होता है और बीच में दशमलव लगाएगा एक बार, इसका मतलब 10 से भाग दें, यानी 8 से गुणा कर दें और 10 से भाग दे दें तो 80.8 आ जाएगा। सेम तरीका इसमें भी रखेंगे, 8 से गुणा करेंगे 20,000 आएगा और 10 से भाग दे देंगे तो 2000 आंसर आ जाएगा। ठीक है, यानी 2500 का 8 गुना कितना होता है? 200, और 200 यानी 100 है फिर तो 20,000 आएगा, 10 से भाग देंगे 2000 आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसी टाइप से अगला देखेंगे। किसी धन का 16% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 9 माह का ब्याज 624.32 रुपए है, तो वह धन कितना है यदि ब्याज तिमाही दे हो। अब तिमाही में देखेंगे दर दी हुई है 16% की, 16% की दर, 9 माह का ब्याज दिया है। ब्याज की दर तिमाही यानी 1 वर्ष में कितनी तिमाही होती है? 4 तिमाही। तो 16 को 4 से भाग दे देंगे तो तिमाही दर आ जाएगी 4%, ये हो जाएगी तिमाही दर। ठीक है, तिमाही दर आपको मालूम हो गई। अब ये 4% की दर है यानी प्रत्येक 3 माह में 100 रुपए पे 4 रुपए ब्याज मिलेगा। प्रत्येक 3 माह में 100 रुपए पे 4 रुपए ब्याज मिलेगा। इसको अगर हल करेंगे यानी 25 रुपए पे 1 रुपए ब्याज मिलेगा। ठीक है, तो देखेंगे कि 3 माह में यानी 9 माह का ब्याज निकालना है, प्रत्येक 3 माह में 1 रुपए मिलता है 25 रुपए पे, तो 25 रुपए धन था, 3 माह में 26 हो गया। 9 माह तक निकालना है, फिर 25 रुपए धन था, 26 रुपए हो गया। अगले 3 माह में फिर 25 रुपए था, 26 रुपए हो गया। कुल 9 माह हो गए, 3 माह करके कुल 9 माह हो जाएंगे। यानी 25 गुणा 25 गुणा 25 करेंगे
तो 25 गुणा 25 3 बार गुणा करने पे आ जाएगा 15,625। इसके बाद में आप देखेंगे 26 की गुणा करके 26 गुणा 26 गुणा 26, तो इसमें गुणा करेंगे अगर तो 26 की 26 से गुणा करेंगे 676 आएगा। 676 की फिर 26 से गुणा कर देंगे तो 17,576 गुणा आ जाएंगे इसकी। ठीक है, अब 15,625 मूलधन था, मिश्र धन कितना हो गया 17,576। कितना धन बढ़ गया यानी ब्याज कितना मिला, तो ब्याज देखेंगे कितना मिला है, माइनस करेंगे तो आ जाएगा 1951 ब्याज मिला। ठीक है, क्लियर है। 1951 सवाल में कितना दे रहा है 624.32 बराबर कर देंगे कि 1951 बराबर 624.32 के। अब धन पूछ रहा है तो धन है कितना 15,625, तो ये 15,625 बराबर कितना होगा 624.32 गुणा 15,625 और बटे में आ जाएगा 1951। दशमलव हटाएंगे बटे में 100। ठीक है, 100 से वैल्यू को हल करेंगे 25 से काट देंगे इसको जब 25 से काटेंगे 25 से 4 बार संख्या ये कट जाएगी। अब इसके बाद में 15,625 को काटते हैं 25 से, तो 25 के 6 बार गुणा में 150 आता है, 25 जगह 150 बचेगा कितना 6। उसके बाद में 2 आ जाएगा 25 गुना 50, फिर इसके बाद में 2 बचेगा। ठीक है, 25 हो जाएगा, 25 गुना 50 12 बचेगा, 125 हो जाएगा, 25 बजे 125। ये पूरी संख्या कट जाएगी। 4 से काटेंगे इसको, 4 के 4 इसको काट देंगे 4 से, 4 1 4 2 बचेगा 22 हो जाएगा, 4 पंजे 20, फिर 2 बचेगा 24 हो जाएगा, 4 6 24। पूरी संख्या कर गई 32 से, तो 0 लगा के 4 8 32, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा 15,608। ध्यान देंगे 15,608 यानी पूरी संख्या कटेगी। अब यहाँ पे है कितना 1951 और यहाँ पर कितना है देखेंगे, अगर भाग देने के लिए एक स्टेप भी लेके जाते तो यहाँ पे केवल 1560 देखेंगे। वैसे 15,608 लेकिन एक स्टेप में अगर लेके जाएंगे तो संख्या डिवाइड नहीं होगी। ठीक है, इसका मतलब लास्ट के डिजिट से, तो लास्ट के डिजिट में कितने से गुणा करें कि 8 आ जाए लास्ट में, तो यानी 8 से गुणा करें तो ये पूरी वैल्यू 8 बार में कट जाएगी, पूरी वैल्यू 8 बार में कट जाएगी। 8 की 625 से गुणा कर देंगे, 8 में 40 0 आ जाएगा, 4 80 बचेगा, 8 में 16 4 80 16 4 20 का 0 80 2 बचेगा, 8 6 48 और 2 50, यानी आंसर आ जाएगा मूलधन 5,000 रुपए। ठीक है, इसके बाद में अगला देखेंगे, किसी धन का 12% वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से, चक्रवृद्धि ब्याज की दर से 1 वर्ष का ब्याज, दर से 1 वर्ष का ब्याज 618 रुपए, तो वह धन कितना है यदि ब्याज छमाही देय हो। ठीक है, अब ध्यान देना है कि ब्याज क्या है, छमाही देय। समझ में आ रहा है? ध्यान देना है कि छमाही में दर क्या हो जाएगी, आधी हो जाएगी, यानी 1 वर्ष में 2 छमाही, 2 से भाग दे देंगे तो आ जाएगी 6%, दर आ जाएगी 6%। ठीक है, अब 6% का मतलब कि 6 बटे में 100, 100 रुपए पे 6 रुपए ब्याज मिल रहा है, 100 रुपए पे 6 रुपए ब्याज मिल रहा है। इसको हल करेंगे यानी 50 रुपए पे 3 रुपए ब्याज मिल रहा है, तो 6 माह में यानी धन 50 था और 3 ब्याज मिला, तो पहले 6 माह में 53 हो गया। 1 वर्ष का पूछ रहा है, 1 वर्ष में 2 छमाही बनेंगी, तो 2 स्टेप निकालेंगे कि अगले वर्ष फिर 50 था
फिर 53 हो गया। तो टोटल मूलधन कितना था गुणा कर देंगे, 2500 मूलधन था, कितना हो गया 53 की 53 से गुणा कर देंगे, तरीका बताया है। इसमें आ जाएगा 2809, 2809, 53 की 53 से गुणा करने पे 2809। इसमें बताया हमने तरीका, 50 से कितनी अधिक है, 3 अधिक है, ये भी 3 अधिक है, 3 का वर्ग 9 होता है, 25 में 3 जोड़ देंगे, 2809 आ जाएगा। अब देखेंगे कितना धन बढ़ गया, 2500 था 2809 हो गया, यानी 309 ब्याज मिला, 309 ब्याज आया है। सवाल में कितना दिया 618, इक्वल कर देंगे 309 बराबर 618 के। धन पूछ रहा है तो धन कितना है यहाँ पे 2500, तो ये 2500 बराबर निकालेंगे 309 का 2 गुना 618, 2500 का 2 गुना 5000 रुपए, ये भी आंसर आ जाएगा। ठीक है, समझ में आया।